हेलो क्लास 7। देखिए बेटा, हम लोग साइक्लोन वाला चैप्टर देख रहे थे। उसमें हमें एक्टिविटी 8.4 से फर्दर देखना है। कैन यू ब्लो एंड लिफ्ट, यहाँ से हम देखेंगे। प्रेशर का कॉन्सेप्ट हम देख रहे हैं कि हाउ प्रेशर एक्ट्स इन एटमॉस्फेयर या एटमॉस्फेयर एंड हाउ दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द साइक्लोन्स, वी विल सी फर्दर। देखते हैं एक्टिविटी 8.4। सी, कैन यू ब्लो एंड लिफ्ट होल स्ट्रिप ऑफ पेपर 20 सेंटीमीटर लॉन्ग एंड 3 सेंटीमीटर वाइड। लेना है बिटवीन योर थम, ठीक ना, थम एंड फोर फिंगर एज सोन फिगर 8.5। नाउ ब्लो ओवर द पेपर। इस तरीके से लेना है। देखिए ये इस तरीके से जैसे ले रखा है बच्चे ने, उस तरीके से लेना है और ब्लो करना है। देखिए ब्लो करने के बाद इस तरीके से कुछ उड़ेगा पेपर। हाँ, अब देखिए क्या करना है। पहली थिंग दैट द स्ट्रिप विल बी लिफ्टेड अप, would you think that the strip will bend down? कोई कहता है कि ऊपर जाएगा, कोई कहता है कि नीचे जाएगा। What do you think will happen to the paper? Let us try to understand the observation in activity 8.2, 3 and 4. Where the observation along the lines you thought? Were the observation along the lines you thought? Do you get the feeling that the increased wind speed is accompanied by the reduced air pressure? ठीक है, देखेंगे हमें। when we blow into the mouth of the bottle, the air near the mouth has higher speed. This decreases the pressure there. स्पीड ज़्यादा होगा तो प्रेशर डिक्रीज करें। द एयर प्रेशर इनसाइड द बॉटल इज हायर देन द नियर द माउथ। द एयर इनसाइड द बॉटल पुशेस द बॉल आउट। बात समझ में आ गई क्यों होता है ऐसा। एक्टिविटी 8.3 में क्या हुआ है, यू सॉ दैट व्हेन यू ब्लू बिटवीन द बैलून्स दे मूव टूवर्ड्स ईच अदर। टूवर्ड्स, क्योंकि उनके बीच का जैसे स्पीड हम बढ़ाएंगे तो प्रेशर कम होगा। कॉन्सेप्ट सीधे निकल के आ रहा है कि जब हवा का प्रेशर स्पीड बढ़ेगी तो प्रेशर कम हो जाएगा। जैसे एग्जांपल था कि इस तरीके से दो बैलून लटकाए गए थे ना, एग्जांपल में ऐसे दो बैलून लटकाए गए थे। इनके पीछे से एक बंदा इधर से फूंक रहा था, तो जब यहाँ से उधर उस साइड से मान लो फूंका जाए तो ये बीच वाला जो एयर होगा यहाँ की स्पीड बढ़ेगी तो प्रेशर कम होगा, तो दोनों एक दूसरे के नज़दीक आएंगे। ये कॉन्सेप्ट है यहाँ भी, ठीक है ना। वही उस वाले में था, माउथ बॉटल वाले में। हाउ कुड दिस हैपन? दिस कुड हैपन इफ द प्रेशर ऑफ एयर बिटवीन द बैलून्स वेर समहाउ रिड्यूस। प्रेशर कम हुआ है। प्रेशर कम कैसे हुआ? स्पीड बढ़ी है। द प्रेशर आउटसाइड द बैलून्स वुड देन पुश देम टूवर्ड्स each other. In activity 8.4 you saw that when you blew over the paper strip के ऊपर जब it went upwards, ऊपर जाएगा। Again this could happen if blowing over the paper reduce the air pressure above the strip. इसका उल्टा भी हो सकता है, ठीक है ना बेटा। समझ आ गया ना कि वो कंक्लूजन इसका यही है कि स्पीड हम जैसे जैसे बढ़ाएंगे एयर प्रेशर कम होगा, ठीक है। वी सी दैट द इंक्रीज्ड विंड स्पीड इज इंडीड accompanied by a reduced air प्रेशर। स्पीड बढ़ाएंगे प्रेशर घटेगा, ठीक है। कैन यू इमेजिन व्हाट वुड हैपन ऑफ हाई स्पीड विंड्स ब्लू ओवर द रूफ ऑफ बिल्डिंग? छत के ऊपर अगर होता है तो क्या होता है? इफ़ द रूफ्स वर वीक दे कुड बी लिफ्टेड एंड ब्लो अवे, ठीक है ना, क्योंकि प्रेशर कम हो जाएगा उधर। इफ़ यू हैव एनी सच एक्सपीरियंस शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स। लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ विंड्स आर प्रोड्यूस, हाउ दे ब्रिंग रेन एंड हाउ दे कैन बी डिस्ट्रक्टिव समटाइम्स। ये तीनों चीज़ हम देखेंगे कि कैसे प्रोड्यूस की जा सकती हैं, कैसे पानी बरसाने का काम करती हैं विंड, एंड हाउ दे कैन बी डिस्ट्रक्टिव समटाइम्स, कैसे कभी कभी डिस्ट्रक्टिव हो सकती हैं। यू ऑलरेडी नो दैट व्हेन एयर मूव्स इट इज़ कॉल्ड विंड। एयर मूव्स फ्रॉम व्हाट, देखते हैं ये क्या है भाई। बैलून टाइड ओवर द नेक ऑफ द बॉइलिंग ट्यूब। ओके, बॉइलिंग ट्यूब इमर्ज इन ए हॉट वाटर में डाल दिया गया। बॉइलिंग ट्यूब इमर्ज इन द आइस कोल्ड वाटर। देखिए ऐसे नॉर्मल कंडीशन में ही है। बॉइलिंग ट्यूब अगर हॉट वाटर में रखेंगे तो ये गुब्बारा को थोड़ा सा ऊपर की तरफ, और कोल्ड वाटर में इस तरीके से है। तो ऐसा द शेप ऑफ द बैलून्स इन हॉट एंड कोल्ड वाटर। हॉट में ऐसा है, थोड़ा सा ये ऊपर जाएगा, इसमें ऐसा है, और नॉर्मल में नॉर्मली रहेगा। क्यों होता है देखो। फिलहाल हम देखते हैं कि देखो एयर मूव्स फ्रॉम कहाँ से कहाँ तक। द रीजन वेयर द एयर प्रेशर इज़ हाई टू द रीजन वेयर एयर प्रेशर इज़ लो। जहाँ हवा का प्रेशर ज़्यादा होगा उधर से कम की तरफ भी मूव करती है। द ग्रेटर द डिफरेंस इन द प्रेशर द फास्टर द एयर मूव्स। जैसे जैसे जितना डिफरेंस कम होगा, ज़्यादा होगा एयर प्रेशर का, उतनी तेज़ हवाएं मूव करेंगी। बट हाउ आर द प्रेशर डिफरेंसेस क्रिएटेड इन नेचर? नेचर में कैसे प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है? इज द डिफरेंस इन टेम्परेचर इन्वॉल्व? टेम्परेचर में डिफरेंस का इन्वॉल्वमेंट भी है क्या? प्रेशर के डिफरेंस में इन्वॉल्वमेंट, प्रेशर के डिफरेंस में को क्रिएट करने के लिए टेम्परेचर का डिफरेंस होना ज़रूरी है। तो हाँ बिल्कुल ज़रूरी है, हम इस चीज़ को आगे देखेंगे भी। द फॉलोइंग
एयर एक्सपेंड्स ऑन हीटिंग। अब देखो हीटिंग वाला आया ना, तो यानी किस प्रेशर से है, या ठीक है ना। एक्टिविटी 8.5 हम देखते हैं कि एयर एक्सपेंड होती है हीट करने पे कैसे। टेक ए बॉइलिंग ट्यूब लेंगे, स्केच ए बैलून टाइटली ओवर द नेक ऑफ द ट्यूब, यू कैन यूज अ टेप मेक इट टाइट, पोर सम हॉट वाटर इन ए बीकर, insert the boiling tube with the balloon in the hot water, observe for 2-3 minutes for any change in the shape of the balloon, take the tube out, let it cool down to the room temperature, take some ice cold water in another beaker and place the tube within the balloon in cold water for 2-3 minutes, observe the change in the shape of the balloon। यही होगा चेंज। हॉट वाटर में कुछ इस तरीके से यहाँ से निकाल के थोड़ी देर बाद इसमें रखेंगे तो बैलून का शेप ऐसा हो जाएगा। थिंक एंड ट्राई टू आंसर क्यों होता है। व्हाट मेक्स द बैलून इन्फ्लेटेड व्हेन द बॉइलिंग ट्यूब इज हॉट वाटर। हॉट वाटर में जब होगा तो इसके अंदर की जो हवा होगी वो गैस बन के ऊपर, मतलब जैसे गर्मी से इसके अंदर की हवा एक्सपेंड होगी या वेपर आएगा ऊपर की तरफ और इसको बैलून को थोड़ा थोड़ा मतलब ऊपर की तरफ या फुला देगा। लेकिन कोल्ड वाटर में इस तरह से हीटिंग के बाद एयर एक्सपेंड नहीं होगी तो ये अंदर ही कहीं यहीं रह जाएगा और बैलून इस तरह से। वाई इज द सेम बैलून डिफ्लेटेड व्हेन द ट्यूब इज केप्ट इन कोल्ड वाटर। क्यों ऐसा होता है। कैन वी इन्फर फ्रॉम द फर्स्ट ऑब्जर्वेशन दैट एयर एक्सपेंड्स ऑन हीटिंग। बिल्कुल, यहाँ से एक्सपेंड हो रहा तभी तो गुब्बारा थोड़ा सा फूल गया है। हीट हो रही है एयर, सॉरी एक्सपेंड हो रही है एयर हीट होने के बाद। कैन यू नाउ स्टेट व्हाट हैपेंस टू द एयर इन द बॉइलिंग ट्यूब व्हेन इट कूल्स डाउन। वो थोड़ा और कंडेंस हो गई होगी, मतलब हीटिंग नहीं हो रही, उधर कोल्ड हो रहा है या कोल्ड टेम्परेचर है तो उधर कॉन्ट्रैक्ट हुई होगी हवा, एक्सपेंड नहीं हुई होगी, ठीक है ना। The next activity is very interesting. This will make you understand more about the hot air. 8.6 take two paper bags or empty paper cups of the same size, ठीक है ना। hang the two bags in what, in the inverted position on the two ends of the metal or wooden stick। इस तरीके से लटका देना है, ठीक है। tie a piece of thread in the middle of a stick, hold the stick by the thread as in बैलेंस में रखना है। इस तरीके से पहले इस तरह से बैलेंस करना है, में रखना है। फिर क्या करेंगे उसके बाद टाई ए पीस ऑफ थ्रेड इन द मिडल, हाँ इस तरह से इन बैलेंस। पुट ए बर्निंग कैंडल बिलो वन ऑफ द बैग्स, किसी एक बैग के नीचे बर्निंग कैंडल। ऑब्जर्व व्हाट हैपेंस, व्हाई इज द बैलेंस ऑफ द बैग डिस्टर्ब, क्यों डिस्टर्ब हो रहा है। डज दिस एक्टिविटी इंडिकेट दैट वार्म एयर राइजेज अप। वार्म एयर क्या होती है, राइज होती है एक्सपेंड होकर, जैसा कि गुब्बारे के केस में भी ऊपर जाके उसको फुला दी। और यहाँ देखिए सीधा देखने को मिलेगा कि जब इस गर्म होगी तो ये ऊपर की तरफ जाएगी। तो इसका कंक्लूजन क्या निकल रहा है, indicate that warm air rises up, as the warm air rises up it pushes the bag above the candle, does the disturbance of the balance suggest that warm air is lighter than the cold air। क्या ये सजेस्ट करता है क्या। कैन यू नॉट एक्सप्लेन वाई स्मोक ऑलवेज राइजेज अप, धुआं जो होता है हमेशा ऊपर की तरफ क्यों जाता है। ऑल्सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू रिमेंबर दैट ऑन हीटिंग द एयर एक्सपेंड एंड ऑक्यूपाइज मोर स्पेस। हवा को जब हम गर्म करते हैं तो एक्सपेंड करती है और ज़्यादा जगह लेती है। व्हेन द सेम थिंग ऑक्यूपाइज मोर स्पेस इट बिकम्स लाइटर। सेम ही चीज़ अगर बहुत ज़्यादा जगह चीज़ें फैल रही है तो वो हल्की हो जाएगी। द वार्म एयर इज देयरफॉर लाइटर देन द कोल्ड एयर। सेम अमाउंट अगर एयर है, वार्म एयर इज कोल्डर देन, सॉरी लाइटर देन कोल्ड एयर। दैट इज द रीजन दैट द स्मोक गोज अप, हल्की हो जाती है ना स्मोक गर्म होने की। इन नेचर देयर आर सेवरल सिचुएशंस वेयर वार्म एयर राइजेज एट ए प्लेस, द एयर प्रेशर एट दैट प्लेस इज लोअर। जब हवा ऊपर की तरफ उठेगी तो लो, वहाँ प्रेशर क्या हो जाएगा, लो प्रेशर हो जाएगा। द कोल्ड एयर फ्रॉम द सराउंडिंग एरियाज रसेस इन टू फिल इट्स प्लेस, जहाँ से गर्म हवा निकलेगी वहाँ ठंडी हवाएं पहुँचेंगी। दिस सेट्स अप द कन्वेक्शन ऑफ एयर एज यू लर्न इन चैप्टर 4। इसी को कन्वेक्शन कहते हैं। जैसे मान लो ये डायग्राम छोड़ दो, यहीं हमें कुछ और डायग्राम, यहाँ जैसे हवा ऐसे है, तो किसी वजह से ये हवा गर्म हो गई, मान लो धरती के पास है हवा गर्म हुई, तो गर्म होकर क्या होगी, हल्की हो जाएगी। हल्की होके हल्की हुई, जैसे ही हवा हल्की हुई तो ऊपर की तरफ जाएगी, यहाँ लो प्रेशर हो जाएगा। ये हवा ऊपर की तरफ जाएगी तो बाकी बगल में तो ठंडी हवा है तो ये इसका जगह लेने लगती हैं। तो फिर अब ये ये हवाएं जो यहाँ पहुँचेंगी वो गर्म होंगी, फिर ये ऊपर जाएंगे, फिर ऊपर वाली जो पहुँची होगी वो ठंडी हो जाएगी, फिर इधर से ये आ जाएगी। तो ये एक साइकिल बनता है गर्म ठंडा का। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कन्वेक्शन। इसी तरह बारिश होने का कारण भी यही है, ठीक है ना बेटा। अब विंड करेंट्स आर जनरेटेड
ड्यू टू अनइवन हीटिंग ऑन द अर्थ। विंड करंट जनरेट होती है पूरे पृथ्वी पे, क्यों? क्योंकि अनइवन हीटिंग होती है। कहाँ पे? पृथ्वी पे। पृथ्वी का हर पोर्शन सूर्य से इक्वल लाइट नहीं पाता है, तो जब इक्वल लाइट नहीं पाएगा तो इक्वली हीट भी नहीं होगा, तो उसी को अनइवन हीटिंग बोलते हैं। और उसकी वजह से करंट जनरेट होती है। कहीं ज़्यादा हीटिंग हो गई, वहाँ की हवा ऊपर उठेगी, कहीं कम हीटिंग हुई, वहाँ की हवा नीचे बैठेगी, तो इससे साइकिल बनता है। दिस सिचुएशंस आर, पहला देखो, अनइवन हीटिंग बिटवीन द इक्वेटर एंड द पोल्स। अब देखो ये थोड़ा सा मैं इसे समझा देता हूँ, इसको देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। ए वाला, अनइवन हीटिंग बिटवीन इक्वेटर एंड पोल्स। देखो जैसे मान लो ये अर्थ है, इस तरीके से है, मान लो सीधा सीधा ही मानते हैं, सन यहाँ है, ये इक्वेटर बीच में है, ये पोल है। अब देखो हालांकि झुकी होती है, थोड़ा सा और राइट करता हूँ मैं, इसको करेक्ट करता हूँ। अर्थ कुछ ऐसे होती है, इस तरीके से। तो इक्वेटर तो यहाँ है, मतलब बीच में कहीं है, सन ये है। अब सन से लाइट जब निकले तो डायरेक्ट इक्वेटर पर पहुँच जाएगी ना, एकदम डायरेक्ट कांटेक्ट है। लेकिन यहाँ पहुँचने में थोड़ी सी दिक्कत है, और डायरेक्ट पहुँचते परपेंडिकुलर यहाँ एंगल बन रहा है, यहाँ पहुँचते पहुँचते बहुत कम एंगल बनता है, सही से लाइट परपेंडिकुलर पड़ती नहीं है। तो यहाँ की हीटिंग नॉर्मल सी बात है, पोल की तुलना में ज़्यादा होगी। तो जब अनइवन हीटिंग होगी तो अब यहाँ ज़्यादा हीटिंग होगी तो यहाँ की एयर ऊपर उठेगी, यहाँ कम हीटिंग होगी तो यहाँ की एयर नीचे बैठेगी। तो पूरा एक साइकिल इस तरीके से कुछ बनेगा। वही हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे ए वाले से, ठीक है। इफ़ एनी डाउट प्लीज़ आस्क। थैंक यू।